आपने बहुत बार लोगों को छींकते समय ब्लेस यू कहते हुए सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा किस लिए कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, ऐसा इसीलिए कहा जाता है क्योंकि जब आप छींकते हैं तो आपका हार्ट यानी दिल 1 मिली सेकेंड के लिए रुक जाता है और लोग ब्लेस यू कहकर आपको आशीर्वाद देते हैं। क्या आप ये पहले से जानते थे? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद दोस्तों।